इससे होएगा भाई 4000 हो गए। मैच पॉइंट ले आएगा तेरा भाई। भाई तो पूरा 5 घंटे मार दिया। अभी देखिए किससे बंदे मार दूँ, लहरा दूंगा, पूरा लहरा दूंगा। 400 पे आ गए। 400 का क्या ले लूँ? ये ले लो, इसको कस्टमाइज कर दो। अरे यार इधर 50 वोट का हिसाब बना लेंगे। तो टॉप तो उड़ा दी तुमने। तुम हल्के में क्यों ले रहे हो? खाला खाली मर ही जाओ तुम। मारने की और कोशिश कर रहे हो। पीछे से देखना क्या करता हूँ इनको मैं। भाई 1 वर्सेस 4 करके दिखा दिया तारे भाई ने। भाई 1v2 करके दिखा, मतलब 1v4। भाई साहब 1v4 करके दिखा दिया यार। मैंने सोचा भी नहीं था हल्के में ले रहे यार। भाई हल्के में ले लिया इन्होंने। भाई 9 बंदे मार दिए। भाई साहब ये मजा आ गया इनको। मजा नहीं कर रहे, सच्ची में मजा आ गया मेरे को। भाई सच्ची में मजा आया यार मेरे को। ये क्लेम कर लेता हूँ। क्लेम तो ये यार, पर मजा आ गया यार। कैसे कैसे 1 टैप मारे मैंने। चलो गाइस लास्ट राउंड एक और खेल लेता हूँ मैं। भाई एक और बार खेलूंगा यार। गाइस आपने देखा होगा भाई मैं डी डाउन था, मतलब ये हनुमान का ही नाम लेके भाई। चलो अब हनुमान का नाम श्री राम बोल के हम जाएंगे। क्योंकि गाइस आप सोने से पहले हनुमान का नाम और भोले बाबा का नाम जरूर लिया करो। तो आज भी नूब आए, ये हुक्म आया। मेरे को नहीं पता मैं कैसे मारूं, क्योंकि मैं इसके अंदर बैड गुंडा है। तो भाई बैड हल्के ले ले। तो बहुत बुरी वाला फाड़ देता हूँ अंदर। ये क्या बंदा तो नीचे भी आ जाओ यार। कैसा हरामी लोग है। अबे बेवकूफो नीचे आ जाओ यार, मारना मेरे को तुम्हें। पागल बंदे है।